2013 की भीषण बाढ़ में जब केदारनाथ के आसपास लगभग सब कुछ तबाह हो गया, तो आखिर केदारनाथ मंदिर कैसे बच गया? 16 जून 2013 की आपदा के दौरान मंदिर के पीछे एक विशाल चट्टान आकर रुक गई, जिसे आज भीमशिला कहा जाता है। माना जाता है कि चट्टान ने तेज पानी और मलबे की धारा को दो हिस्सों में बांट दिया, जिससे मंदिर को सीधा नुकसान नहीं पहुंचा। भूवैज्ञानिक इसे प्राकृतिक घटना मानते हैं, जबकि करोड़ों श्रद्धालु इसे भगवान शिव की कृपा मानते हैं। अगर आप भी महादेव में आस्था रखते हैं तो कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।